बाबू भाई का यहाँ ना केतली सीधे रे केतली में क्या करना पानी डाल के इतने छोटे मच्छर हैं कि भाई कैंप के अंदर भी आ गए। अब जितने इसके साइज़ है इसके सुराख का ये उससे भी छोटे हैं कुछ जो अंदर आ चुके हैं। बहरहाल ये आप देख रहे हैं बड़े बड़े सारे बाहर हैं, वरना आप बाहर सो नहीं पाएंगे। ये देखिए लाइट बंद कर देंगे तो ये भी नहीं होंगे इंशाल्लाह। थोड़ी देर जागते थोड़ा आराम करके फिर थोड़ी देर बाद इंशाल्लाह सोने की कोशिश करता हूँ। तो सुबह के आपको नज़ारे भी दिखा दें। अभी तो दूसरी पार्टी बराबर में वो भी जाग रही है, मैं भी जाग रहा हूँ।